अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज मेरे एक ओवन में प्रॉब्लम है, वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ और देखते हैं क्या सोल्यूशन है इसका। मैंने इसका कवर खोल लिया है, ये सैमसंग का ओवन कवर खोल लिया मैंने इसको। चलें, इसकी प्लग लगा दिया मैंने, इसको ऑन करता हूँ मैं। ये तो मैंने ऑन किया, जैसे कि आप देख रहे हैं ये इस तरह की आवाज़ दे रहा है। तो कैसे चेक करना है, मैंने तो सोचा कि वो देखता हूँ मैं। तो मैंने क्या किया, ये मतलब ये फ़ैन में से आवाज़ आ रही है, तो ये फ़ैन को मैं खोल के इसकी ग्रीसिंग ऑयलिंग करता हूँ और फिर मैं आपको दिखाता हूँ। चले, तो मैं अभी इस फ़ैन को खोल लेता हूँ। ये 2 स्क्रू हैं इसके यहाँ पे, इसको खोल लिया मैंने। जैसे कि आप देख रहे हैं, खोल के मैंने बाहर निकाल ली इसको। मैं इसको लूज़ करता हूँ। मार्किंग वगैरह कर ले ताकि आपको याद रहे अंदर की तरफ कौन सी इसकी। ये हमने खोल लिया। जैसे कि आप देख रहे हैं बिल्कुल ड्राई हो रहा है ये आप देख रहे हैं जैसा कि ये बिल्कुल ड्राई हो रहा है। इसकी मैं ऑयलिंग वगैरह ग्रीसिंग करता हूँ। तो ये थोड़ी सी ग्रीस है, ये मैं दे रहा हूँ। थोड़े से पीछे के वाले बुश में भी देते हैं। हो गई है, अभी हम इसको बुक्सअप कर रहे हैं मज़ीद। ये भी हम करते हैं। कि अभी आप देख रहे हैं किस तरह कोई आवाज़ नहीं है और फैन बिल्कुल बराबर चल रहा है माशाल्लाह। तो ये ऑन हमारा ठीक हो गया। वीडियो को शेयर सब्सक्राइब लाजमी करें और नई नई वीडियोज़ आपके लिए आती रहेंगी, नई नई चीज़ें सीखने के लिए।